हेलो व्यूअर्स, सिंपल स्माइल टेक्निकल में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में आपको दिखाऊंगे टू वे स्विच टेस्ट लैंप वायरिंग कैसे करते हैं फ्रेंड। ठीक है फ्रेंड, तो इसको लिए क्या क्या लगेगा मैं आपको दिखा देता हूँ फ्रेंड। तो देखिए, मैं एक टू वे स्विच ले लिया है फ्रेंड। यहाँ पर देखिए, टू वे स्विच में 3 टर्मिनल होता है फ्रेंड। यहाँ पर देख लीजिए 3 टर्मिनल है। और फ्रेंड, और एक ले लिया मैं, देखिए 2 पिन सॉकेट। यहाँ पर देखिए 2 पिन सॉकेट में 2 टर्मिनल होता है फ्रेंड। यहाँ पर देखिए एक इनपुट फेज के लिए होता है फ्रेंड, और एक इनपुट न्यूट्रल के लिए होता है फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड, इसका कनेक्शन वायरिंग कैसे करते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ फ्रेंड। तो सबसे पहले देखिए, मैं एक वायर लूँगा। तो देखिए मैं एक वायर ले लिया। पहले से ही देखिए काट के रखा था, ये दोनों तरफ छिला रहना होगा फ्रेंड। तो देखिए मैं एक योलो वायर यूज़ करता हूँ। तो आप कोई भी वायर आप यूज़ कर सकते हैं। तो जो 2 पिन सॉकेट का नीचे वाला टर्मिनल है फ्रेंड, यहाँ पर एक वायर का एंड इधर पर कनेक्ट करना होगा। तो मैं देखिए कनेक्ट कर दे, देखिए मैं इसको कनेक्ट कर दिया। और इधर से जो इस वायर का एंड तक जो 2 पिन सॉकेट है, तो इसका नीचे वाला टर्मिनल में आपको कनेक्ट करना होगा। फ्रेंड देख लीजिए, मैं इसका कनेक्ट कर दिया फ्रेंड। और आपको और एक वायर लेना होगा। तो देखिए मैं एक रेड वायर ले लिया फ्रेंड। इस वायर का एक एंड को आपको 2 पिन सॉकेट का 2 पिन स्विच का 2 वे स्विच का ऊपर वाला जो टर्मिनल है, तो यहाँ पर आपको कनेक्ट करना होगा। तो फ्रेंड मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ फ्रेंड। इसका कनेक्ट मैं कर दिया फ्रेंड। अब आपको जो इस वायर का दूसरी एंड को जो टू पिन सॉकेट है, तो इसका ऊपर वाला जो टर्मिनल है वहाँ पर आपको कनेक्ट कर देता हूँ फ्रेंड। देख लीजिए मैं इसका कनेक्ट कर दिया फ्रेंड। अब आपको एक होल्डर लेना होगा, बल्ब होल्डर। तो देखिए मैं एक बल्ब होल्डर ले लिया। तो इसमें 2 टर्मिनल होता है फ्रेंड, मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए 2 टर्मिनल होता है फ्रेंड, एक न्यूट्रल के लिए होता है और एक फेज के लिए होता है फ्रेंड। फ्रेंड, और एक आपको वायर लेना होगा। तो देखिए यहाँ पर 2 वायर, एक ब्लैक है और एक रेड है फ्रेंड। ठीक है, तो एक वायर को मैं यह जो होल्डर का एक इस टर्मिनल पे और एक वायर को इस टर्मिनल में आपको कनेक्ट करने के बाद आपको दिखाती हूँ फ्रेंड। फ्रेंड आप देख लीजिए, एक वायर को इस टर्मिनल पे और रेड वायर को इस टर्मिनल में कनेक्ट कर दिया। अब फ्रेंड मैं इसका जो कैप है, तो इसको मैं लगा देता हूँ फ्रेंड। तो देखिए ये लग गया है। अब इसका जो रेड वायर है फ्रेंड, तो इस रेड वायर को आपका जो 2 पिन सॉकेट है, तो उस 2 पिन सॉकेट का ऊपर वाला जो टर्मिनल है फ्रेंड यहाँ पर, तो इस टर्मिनल में इसका कनेक्ट करना होगा। तो मैं इसका कनेक्ट करने के बाद आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड आप देख लीजिए, जो होल्डर का रेड वायर था, उस रेड वायर को जो 2 पिन सॉकेट है, तो इसका ऊपर वाला जो टर्मिनल है ओपन में कनेक्ट कर दिया फ्रेंड है। तो फ्रेंड इसका जो ब्लैक वायर है, तो फ्रेंड इनपुट न्यूट्रल के लिए होगा फ्रेंड, और एक आपको वायर लगाना होगा फ्रेंड। तो फ्रेंड में देखिए मैं एक रेड वायर ले लिया फ्रेंड। तो एक रेड वायर का एक एंड को आपको जो है, तो इस 2 वे स्विच का ऊपर वाला मिडिल वाला जो टर्मिनल है फ्रेंड, तो उसके ऊपर इसका कनेक्ट कर देगा होगा। तो फ्रेंड इसको मैं कनेक्ट कर, फ्रेंड आप देख लीजिए ये हो गया है इनपुट फेज के लिए वायर। देखिए इसका कनेक्ट मैं यहाँ पर कर दिया। मैं इसका और एक आपको वायर लगेगा। तो देखिए मैं एक ब्लैक वायर ले लिया फ्रेंड। ये मैं न्यूट्रल फेज के लिए करूँगा फ्रेंड इसका कनेक्ट। तो देखिए जो बल्ब होल्डर का जो ब्लैक वाला वायर था, तो इसको यहाँ पर मैं कनेक्ट कर देता हूँ फ्रेंड। तो देखिए मैं इसको कनेक्ट कर देता। फ्रेंड अब देख लीजिए, इसको मैं कनेक्ट कर दिया। तो यहाँ पर आप चाहे तो एक टेप लगा सकते हैं, तो मैं यहाँ पर टेप नहीं लगाऊंगा फ्रेंड। देखिए तो अब जो एक ब्लैक वायर यानी कि इनपुट फेज के लिए और एक न्यूट्रल के लिए, तो यहाँ पर एक मैं प्लग लगा देता हूँ फ्रेंड। उसके बाद आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड आप देख लीजिए, ये जो बल्ब होल्डर का तो देखिए मैं इसका प्लग कनेक्ट कर दिया फ्रेंड। अब मैं इसका जो देखिए इसके जो ऑन कर देता हूँ फ्रेंड। तो इसका पूरा कनेक्शन मैं आपको दिखा देता हूँ फ्रेंड। यहाँ पर देखिए पहले मैंने क्या किया, जो 2 वे स्विच है, तो इसका नीचे वाला टर्मिनल से लेके जो 2 पिन सॉकेट है, तो इसका नीचे वाला टर्मिनल में इसका कनेक्ट कर दिया फ्रेंड। और एक रेड वायर लिया फ्रेंड। तो देखिए ये 2 वे के सॉकेट स्विच का ऊपर वाला टर्मिनल से इसका दूसरी एंड को ये जो 2 पिन सॉकेट है, तो इसका ऊपर वाला टर्मिनल में कनेक्ट कर दिया फ्रेंड। उसके बाद
ये जो बल्ब होल्डर है तो बल्ब होल्डर से दो वायर निकलती है फ्रेंड, तो एक रेड और एक ब्लैक। तो रेड को यहाँ पर जो 2 पिन सॉकेट है तो उसका ऊपर वाला जो टर्मिनल है यहाँ पर कनेक्ट कर दिया, और जो ब्लैक वायर देख रही है तो इसका इनपुट न्यूट्रल के लिए कनेक्ट कर दिया, और जो टू वे स्विच का मिडिल वाला जो टर्मिनल है तो वहाँ से एक रेड वायर लेके इनपुट फेज के लिए यहाँ पर देखिए इसका प्लग लगा दिया फ्रेंड। अब इसको मैं सीधा करने के बाद यहाँ पर बल्ब होल्डर लगाने के बाद आपको दिखाती हूँ। सो फ्रेंड देख लीजिए, मैं इसको बल्ब होल्डर में बल्ब लगाने के बाद इसको सीधा कर लिया। अब इस प्लग को मैं इसके अंदर डाल देता हूँ फ्रेंड। तो देखिए ये जलने लगा है, यानी कि मेरा स्विच ऑन है, तो इसको मैं ऑफ कर देता हूँ फ्रेंड। तो फ्रेंड अब देख लीजिए ये ऑफ हो गया है। तो जैसे आप इस स्विच को ऑन कर दोगे तो फ्रेंड ये बल्ब जलेगा। तो आप जैसे ऐसे इसको ऑफ कर दोगे तो ये बंद हो जाएगा। तो अब मैं ले लेता है फ्रेंड एक लूप। देखिए मैं एक वायर ले लिया, तो दोनों तरफ छिला रखा था पहले ही। तो देखिए इस वायर को जो 2 पिन सॉकेट है तो इसके अंदर मैं डाल दूंगा। तो देखिए इसको मैं डाल देता हूँ फ्रेंड। सो फ्रेंड अब डाल दिया फ्रेंड। अब देखिए तो ये देखिए जलने लगा है। तो आप इस तरह से आपका टेस्ट कर सकते हैं सीरीज टेस्ट लैंप। तो फ्रेंड ये बन गया है। इसका वायरिंग किस तरह से किया मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे इसको इस लूप को इसको अंदर डाल दोगे तो देखिए ये बल्ब जो है तो ये ग्लो कर रही है। अब जैसे इसका टेस्ट हो गया है फ्रेंड, तो जैसे इस स्विच को इस तरह से ऑन कर दोगे तो फ्रेंड आपका बल्ब भी जलेगा। इससे फ़ायदा है कि आपका कुछ काज का टेस्ट करना चाहते हो तो इसको बंद कर से इसको जो लूप है तो इसके अंदर डालने के बाद आप टेस्ट कर सकते हैं फ्रेंड। तो आपका जब हो जाएगा तो बल्ब भी आपको जला सकते हैं फ्रेंड। तो अगर फ्रेंड वीडियो को अच्छा लगा तो फ्रेंड को शेयर कर दीजिए, एंड मेरे चैनल पर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि इस तरह से टेक्निकल एंड इलेक्ट्रिक वीडियो डालता हूँ फ्रेंड। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।